So we will manipulate it. वो छोड़ो, ढीला छोड़ो. Just one ring, not too much. ठीक है, अदरवाइज ब्रेक भी हो सकती है. उसके साथ साथ हम पूरा ये देखेंगे. अभी आप देख सकते हो कि इसका जो फोरहेड है ना, वो यहाँ से दबा है, यहाँ से उठा है. ठीक है, फोरहेड की अलाइनमेंट ठीक नहीं है पूरी तरह से. इसके लिए हम रिंग 2.5 कर सकते हैं. ठीक है, इसके फेस की अलाइनमेंट पूरी डिस्टर्ब है. सांस लेने में दिक्कत आती है, कभी फील होता है? हाँ सर, क्योंकि मेरी चेस्ट की भरी हुई है, इसीलिए मतलब उल्टा सोने में होती है दिक्कत. उल्टा से सोने में जनरली हाँ. हमारे लंग्स ज़्यादा एक्सपेंड करते हैं. इट्स अ गुड हैबिट फॉर लंग एक्सपेंशन, बट इनको प्रॉब्लम होती है. ठीक है, बस डन.